खाना खाते ही पानी पीना बंद करो, वरना पेट का अमृत बनाने वाली आग बुझ जाएगा और खाना पचने की जगह सड़ेगा। हमेशा खाना खाने के 45 मिनट बाद पानी पियो, तब तक मैं अपना काम कर लेता हूँ। अब पानी पियोगे तो वो अमृत बनेगा। मैं हूँ सूरज की यूवी किरणें। मैं तुम्हारी स्किन को नुकसान पहुँचाता हूँ, झुर्रियाँ लाता हूँ और समय से पहले बुढ़ापा बढ़ाता हूँ। मैं तुम्हारे डीएनए को तोड़कर स्किन कैंसर का बीज बोऊंगा। कोई है जो मुझे रोक सके? मैं हूँ मेलेलिन। सब मुझसे नफरत करते हैं क्योंकि मेरी वजह से स्किन काला होता है, लेकिन मैं वो ढाल हूँ जो यूवी किरणों को सोख लेता हूँ। तुम मेरी वजह से कलुए जरूर दिखते हो, लेकिन असल में यही कालापन तुम्हें कैंसर से बचा रहा होता है।